أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء تفرد بالأولية والقدم ووسما كل شيء ما عدا بالفناء والعدم كما قال عز شانه كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ذائقة الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعذبونه معاذ العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينعظ في ملكه ولا يضاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء تعذيبه المسيئات وعفو تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله الهداة المهديين من ركب سفينة النجا واهتدى من تخلى ونازى الله فغرق وهوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا أوصيكم عباد الله ونفسي تقبل الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما بندگان خدا ارشاد اقدس الہی ہو رہا ہے لا يستوي القاعدون من المؤمنین وہ افراد جو معذور ہیں ان کے سوا گھر میں بیٹھنے والے اور خدا کی راہ میں جہاد کرنے والے اپنے مال سے اور جان سے ہرگز برابر نہیں ہو سکتے بلکہ اپنے جان و مال سے جہاد کرنے والوں کو گھر بیٹھ رہنے والوں پر خدا نے درجے کے اعتبار سے بڑی فضیلت دی ہے خدا نے سب ایمانداروں سے بھلائی کا وعدہ کیا مگر غازیوں کو خانہ نشینوں پر عظیم ثواب کے اعتبار سے خدا نے بڑی فضیلت دی ہے بندگان خدا ارشاد ہو رہا ہے دوسری آیہ کریمہ میں یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم سورہ محمد کی ساتویں نمبر کی آیت ہے اے ایمان والوں اگر تم خدا کی مدد کرو گے تو وہ بھی تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا بندگان خدا دوسری جگہوں پر ارشاد ہو رہا ہے میں ترجمہ پڑھ کے سناتا ہوں اس لیے کہ وقت بہت کم رہتا ہے مسلمانوں سورہ انفال کی آیت نمبر 7 مسلمانوں دشمنوں کے پیچھا کرنے میں سستی نہ کرو اگر لڑائی میں تم کو تکلیف پہنچتی ہے
तो जैसी तुमको तकलीफ पहुंचती है उनको भी वैसी ही अजियत होती है। और तुमको ये भी तकवियत है कि तुम खुदा से वो उम्मीदें रखते हो जो उनको नसीब नहीं, और खुदा तो सबसे वाकिफकार और हिकमत वाला है। बंदगाने खुदा, 45 नंबर इसी सूरह की आयत में इरशाद हो रहा है, ऐ ईमान वालो, तुम जब किसी फौज से मुठभेड़ करो तो खबरदार अपने कदम जमाए रहो और खुदा को बहुत याद करते रहो ताकि तुम फलाह पा जाओ। इरशाद हो रहा है इसी सूरह की आयत नंबर 57 में, और अगर लड़ाई में तुम्हारे हाथ लग जाएं कौन दुश्मन, तो उनके साथ उनको भी तितर बितर कर दो जो उनके पुश्त पर हों, ताकि ये इबरत हासिल करें। बंदगाने खुदा, यह आयत का तर्जमा है शऊर देने के लिए, बताने के लिए। कुरान मजीद मैदान जिहाद में वहीं हमें तसल्ली और हमें तरकीब और हमें दिलासा और हमें दस्तूर दे रहा है। फिर इरशाद हो रहा है इसी की आयत नंबर 65 में, ऐ रसूल, तुम मोमिनीन को जिहाद के लिए आमादा करो, वो घबराए नहीं, खुदा उनसे वादा करता है। यानी तुम मोमिनीन से कहो जिहाद के लिए उन्हें आमादा करो, और उनसे कहो कि खुदा उनसे वादा करता है। क्या वादा करता है? कि अगर तुम लोगों में से साबित कदम रहने वाले 20 भी होंगे तो वो 200 पर भारी होंगे और गालिब आ जाएंगे। कुरान मजीद सूरह अनफाल 65 नंबर की आयत, मोमिनीन से कहो इन्हें आमादा करो जिहाद के ऊपर, और इनसे कहो कि खुदा तुमसे वादा करता है। अल्लाह अपने वादे से कभी फिरता नहीं है, उसका वादा सच्चा है, कयामत तक सच्चा रहेगा। अगर तुम, क्या वादा करता है अल्लाह, कि अगर तुम लोगों में से साबित कदम रहने वाले 20 भी होंगे तो वो 200 पर भारी होंगे और उन पर गालिब आ जाएंगे, और अगर तुम लोगों में से ऐसे 100 होंगे जो साबित कदम रहने वाले हैं तो वो 1000 पर गालिब आ जाएंगे। इस सबब से कि ये लोग ना समझ हैं, इन्हें कोई समझ नहीं है। तो आप अंदाजा लगाएं, जो मैंने आयत आपकी खिदमत में पढ़ी और इनका तर्जमा पेश किया, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि हम अल्लाह के वादे पर एतबार करें और साबित कदम रहें। इसलिए कि जो आयत मैंने पहले पढ़ी, ऐ ईमान वालों, अगर तुम खुदा की मदद करोगे तो वो भी तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हें साबित कदम रखेगा, तुम्हारे पांव मैदान जंग से उखड़ने नहीं देगा, तुम्हें मैदान में शिकस्त होने नहीं देगा, बल्कि वो तुम्हारा मददगार है। अल्लाह जिसका मददगार है उसे कौन शिकस्त दे सकता है? अल्लाह जिसका मददगार है उसे कौन हरा सकता है? लिहाजा साबित कदम रहना है। इस आयत से मतलब मालूम होता है कि लालची और मौका परस्त लोग अल्लाह की मदद नहीं करते। जो अल्लाह की नुसरत और मदद करते हैं वही अल्लाह की नुसरत के लायक हैं कि अल्लाह उनकी मदद और नुसरत करे, और वही साबित कदम भी हैं। आज जो ये आप आलम इस्लाम का हाल देख रहे हैं कि एक आदमी जो है वो इन्हें डराए लिए जा रहा है और धमकाए लिए जा रहा है और ये खौफ के मारे थर थर कांप रहे हैं, लेकिन अगर 10 भी साबित कदम हैं, 20 भी साबित कदम हैं, 100 भी साबित कदम हैं, तो तादाद बहुत
बढ़ती चली जाती है, चाहे सामने वाले की तादाद कितनी भी बढ़ती चली जाएगी, साबित कदम रहने वाला उस कसीर तादाद को भी हरा देगा। इसमें ये शर्त नहीं है कि एटम बम लेके आ रहा है सामने वाला है, मिसाइल लेके आ रहा है, या टैंक लेके आ रहा है, या तोप लेके आ, जो कुछ भी लेके आ रहा है, अगर अल्लाह की राह पर चलने वाला साबित कदम है तो अगर 20 हैं तो वो 100 को हरा देंगे, 100 हैं तो 1000 को इंशाअल्लाह हरा देंगे। बंदगाने खुदा, वो लोग कौन हैं और कौन उनके पैरोकार हैं और किन लोगों की पैरवी करनी चाहिए? दुआए नबा पढ़ते हैं, बराबर पढ़ते हैं, किसी किसी दिन ये भी कीजिए कि दुआए जौशन सगीर भी पढ़ लिया कीजिए। दुआ है, बड़ी शानदार दुआ है जौशन कबीर और जौशन सगीर, तो दुआए नबा भी पढ़िए और जौशन सगीर भी पढ़िए, ताकि दुश्मन का मुँह काला हो जाए और उसे हजीमत हो जाए और अल्लाह वाले फतेहयाब और कामरान हो जाए। दुआ नदवा पढ़ते हैं, अंदाज़ा लगाएं, शुरू होती है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मदन मुहम्मदिन नबी ही वाली वसल्लमा तस्लीमा, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अला मा जरा बिही क़ज़ाउका फ़ी औलियाइका। सारी तारीफ अल्लाह के लिए है जो आलमीन का पालने वाला है, जो आलमीन का परवरदिगार है, और खुदा रहमत नाजिल करे हमारे सरदार और पैगंबर हजरत मोहम्मद और उनकी आल पर, उन पर सलाम हो। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक सलावात और पढ़ाए मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये दुआए नुतबा का एक तबास है जो मैं आपकी खिदमत में इस पहले खुतबे में पेश करना चाहता हूँ, जिससे आपको ये अंदाज़ा होगा कि आखिर सारी दुनिया डरती है, हम क्यों नहीं डरते? सारी दुनिया खौफज़दा होती है, हम खौफज़दा क्यों नहीं होते? लिहाजा उसका इक्तबास पहले जुमला अगर आप तक पहुँचे, खुदा या तेरी हम्द उन तमाम फैसलों पर जो तेरे औलिया के बारे में जारी हुए हैं, तेरी हम तमाम उन फैसलों पर है, अल्लाह की हम्द है उन फैसलों पर जो उसके फैसले उसके औलिया के बारे में जारी हुए हैं। कौन औलिया? जिनको तूने अपने लिए खालिस और मुंतखब करार दिया है और अपने दीन के लिए चुन लिया है। हर एक दीन के काम नहीं आ सकता, हर एक दीन की नुसरत नहीं कर सकता, हर एक दीन की मदद नहीं कर सकता, हर एक दीन के लिए मैदान में नहीं आ सकता और हर एक दीन के लिए अपनी जान नहीं दे सकता। ये अल्लाह के वो बंदे हैं कि जिन्हें अल्लाह ने चुन लिया है, ये वो औलिया हैं जिन्हें अल्लाह ने चुन लिया है। आप अपने मोबाइल का स्विच ऑफ कर दीजिए, ये शाइस्तगी होनी चाहिए कि पहले से अपने स्विच वगैरह ऑफ रखने चाहिए, मेन जगह पर खड़े होने की वजह से डिस्टर्ब। तो बहरहाल चुन लिया, दीन के लिए चुन लिया। हम दुआ करते हैं कि पालने वाले अपने दीन के लिए हमें भी चुन ले ताकि हम सुरखरू हो जाएं और जो तुझसे वादा और अहद किया है उस पर पूरे उतर जाएं। जब तूने उनके लिए उन बेहतरीन और दायमी नेमतों को इख्तियार किया है जो तेरी बारगाह में हैं, जो दीन के लिए जिन्हें चुना है, और उनके लिए कोई जवाल और इज़्मेहलाल नहीं है। कौन? जिन्हें चुना है दीन के लिए, उनके लिए कोई जवाल नहीं है, इज़्मेहलाल नहीं है, कमजोरी कोई नहीं है, ना उनके लिए जवाल है, ना वो मिटने वाले हैं, वो हमेशा जिंदा रहने वाले हैं,
इसीलिए वो शहादत की आरज़ू और तमन्ना करते हैं। उन्हें न कोई जवाल है न इसमें हलाल है, हो ही नहीं सकता जवाल, इसलिए कि उसकी कुदरत को जवाल नहीं है तो उसके बंदों को भी जवाल नहीं है जिसे उसने चुन लिया। उसके बाद कि तूने उनमें से इस दुनियाए दनी के दराजात में और इसकी आराइश व ज़ेबाइश के सिलसिले में उनसे ज़ोहद की शर्त कर ली। क्या शर्त की? ज़ोहद की शर्त कर ली। वो ज़ाहिदीन हैं, वो दुनिया से कुछ नहीं लेते हैं। उनके सामने अगर बैतुल माल में सोने और चांदी के सिक्कों से बोरे भरे रखे हों तो वो ये कहते हैं कि सोने चांदी के सिक्कों किसी और को अपनी तरफ मुतवज्जे करना, अली को अपनी तरफ मुतवज्जे नहीं कर सकते हो, किसी और को बहकाना। और वही उनके चाहने वालों की शान होनी चाहिए कि वो ज़ोहद में शर्त करने अल्लाह से, पालने वाले हम तेरे ही लिए दुनिया को इस्तेमाल करेंगे, अपने लिए कभी दुनिया को इस्तेमाल नहीं करेंगे। और जब ऐसा हो जाएगा तो फिर इंसान अल्लाह के दीन के लिए अपनी जान और माल सब की बाजी लगा दे। और उन्होंने तुझसे इस बात का वादा कर लिया और तुझे मालूम था कि वो अपने वादे को वफा करेंगे। इस दुआए नुतबा आप शुरू का इक्तबास है। उन्होंने वादा कर लिया तुझसे और अपने वादे को वफा करेंगे, तुझे इस बात का यकीन था, तुझे ये बात मालूम थी। हर कसो नाकस को यह मंजिल और मर्तबा नहीं मिलता है। अल्लाह जिनके बारे में जानता है कि हमसे किए हुए वादे को वफा करेंगे उन्हें यह मर्तबा हासिल होता है और मंजिलत मिलती है। तो तूने उन्हें कबूल कर लिया, उन लोगों को कबूल कर लिया। अब ये कबूल करने का बड़ा तफसीली मौजू है किसी और मौके पर कि कबूल करना कैसे होता है और किसे कहते हैं, लेकिन अल्लाह ने उन्हें कबूल कर लिया। अरे हजारों लोग मर जाते हैं, हजारों लोग कत्ल हो जाते हैं, हजारों लोग मार डाले जाते हैं, मगर अल्लाह सबको कबूल नहीं करता। जो उसकी राह में मरता है अल्लाह उसे कबूल करता है और अपने से करीब तर बना लिया, उसे अपने से करीब कर लेता है। कौन अल्लाह के करीब नहीं होना चाहता? कौन साहिब ईमान है जिसकी ये तमन्ना नहीं है कि हम अल्लाह से करीब हो जाएं, मगर शर्त पे पूरा उतरे, वादे को वफा करे, उसका वली हो और वो उसे चुन भी ले, तब अल्लाह उसे अपने करीब करता है। और उनके लिए बुलंदतरीन जिक्र और वाज़े तारीफ को पेश कर दिया। बंदगान खुदा, आप अंदाज़ा लगाएं कि जो मैंने आयात का तर्जमा और ये चीज़ें आपकी खिदमत में पेश की, और भी कुरान मजीद में मैंने शुरू में दो तीन खुतबों पहले ये आयत भी पढ़ी थी और इसमें कुछ अर्ज भी किया था, इरशाद हो रहा है कि मिनल मोमिनीना रिजालुन सदकु मादुल्लाह अलैह फमिनहुम मन कज़ा नहबहु वमिनहुम मन यंतज़िर वमा बदलू तब्दीला। ईमानदारों में से कुछ लोग ऐसे भी हैं कि खुदा से उन्होंने जानिसारी का जो अहद किया था उसे पूरा कर दिखाया। गरज उनमें से बाज़ वो हैं जो मरकर अपना वक्त पूरा कर गए और उनमें से बाज़ हुक्म खुदा के मुंतजिर बैठे हैं, और उन लोगों ने अपनी बात जरा भी नहीं बदली, अदल बदल नहीं किया। ये कौन लोग हैं? वही औलिया हैं, वही अल्लाह के चुने हुए बंदे हैं जो अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं और कुछ लोग वापस चले गए। सूरह बकरा में इरशाद हो रहा, यह सूरह अज़ाब की थी। सूरह अज़ाब, जंग अज़ाब आपको मालूम हो, जंग अज़ाब में 15,000 का लश्कर लेके आया था अबू सुफियान, जिसमें सबको इकट्ठा करके लाया था, मुशरिक काफिर ईसाई यहूदी सब कबाइल अरब के, इसीलिए अज़ाब कहा जाता है, हिज्ब अज़ाब, सबको इकट्ठा करके लाया था। मुसलमानों की तादाद फिर भी कम थी। उनकी तरफ एक बड़ा पहलवान था जिसके बारे में इधर वाले भी और उधर वाले भी ये समझते थे कि इसे कोई हरा नहीं सकता,
लेकिन हमने देखा कि जब वो खंदक फान के इधर आ गया तो वो अकेले ही के मर जाने से 15,000 का लश्कर रहा है फरार इख्तियार कर गया। उसे एक ही के मर जाने से, अमर इब्ने अब्दवत के मर जाने से, किसने उसे कत्ल किया था, किसने उसे मारा था? अरे उसने मारा था जो खुदा का शेर था, यानी हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम। इस्म मुसम्मा होना चाहिए, इस्म मुसम्मा होना चाहिए, जो समझेंगे वो समझेंगे। इस्म मुसम्मा होना चाहिए, अगर अली नाम रखा है तो दिलेरी होनी चाहिए। अली नाम रखने से कुछ नहीं होता है, अगर अली नाम रखा है तो दिलेरी होनी चाहिए। और ये सिफत होनी चाहिए कि एक अकेला 30,000 के लश्कर से जो एक निकल के आया था उसे कत्ल कर दे, इस्लाम को फतह से हम कनार कर दे। इत्तफाक से हमारे रहबर में दो का नाम अली है, सैयद अली सिस्तानी और सैयद अली खामनाई। अल्लाह उन्हें अपनी अमान में और अपनी हिफ्ज में। इरशाद हो रहा है सूरह बकरा में, जो लोग ईमान लाए हैं और हिजरत की है और अपने मालों और नफ्सों से राय खुदा में जिहाद किया है, उनके लिए अल्लाह के नज़दीक बड़े बड़े दर्जात हैं और यही लोग फाइजीन से हैं। उनका रब उनको अपनी रहमत और रिजवान की बशारत देता है, रहमत भी है उसकी मर्जी भी शामिल है, रिजवान की बशारत देता है। इसलिए कि वो जन्नती हैं जिनमें वो हमेशा रहेंगे, बेशक खुदा बड़ा अजर देने वाला है। अरे अल्लाह के अजर पे निगाह रखो, दुनिया वालों के अजर पे निगाह ना रखो। अल्लाह का दिया हुआ अजर फना नहीं होता, जाहिल नहीं होता, दुनिया वालों का दिया हुआ जाहिल हो जाता है, खत्म हो जाता है, फना हो जाता है। फिर इरशाद हो रहा है, बेशक अल्लाह ने खरीद लिया मोमिनों के नफ्सों को और मालों को जन्नत के अवज। फी सबीलिल्लाह कताल करते करने वाले हैं, बस वो कत्ल करते हैं और कत्ल हो जाते हैं, दोनों बातें हैं। इसमें कोई कुरान वाज़े तौर पे कह रहा है कत्ल होते हैं, कत्ल हो जाते हैं। इस कताल पर उनसे एक सच्चा वादा, गौर से सुने, इस कताल पर उनसे एक सच्चा वादा तौरात इंजील और कुरान में किया गया है। ये कोई कुरान का वादा नहीं है, तौरात में भी किया गया है, इंजील में भी किया गया है। अब वो लोग जो साहिब तौरात हैं वो भी देखेंगे अल्लाह ने क्या वादा किया था जिहाद के लिए, जो इंजील वाले हैं वो भी देखेंगे उनसे क्या वादा किया था अल्लाह के लिए, और कुरान वाले तो देख ही रहे हैं कि जिहाद के लिए अल्लाह ने हमसे क्या वादा किया। तौरात ज़बूर इंजील और कुरान में किया गया, और खुदा से बढ़कर वादे का वफा करने वाला कौन है? बस तुमको इस बई की बाबत बशारत हो जिसका मामला तुमने खुदा से किया है, और यही बड़ी कामयाबी है। मामला खुदा से कीजिए, खुदा से कीजिए मामला, खुदा से मामला कीजिएगा तो कभी मामला फासिक नहीं होगा, कभी फस्द नहीं होगा, उसमें फस्द नहीं होगा, कामयाबी होगी हमेशा, खराब नहीं होगा, फसाद नहीं होगा, उसमें कामयाब होगा इंशाल्लाह। बंदगाने खुदा, मैं जो आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ, मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं किसी के खिलाफ कुछ बात कहूँ। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कुरान मजीद हम लोगों की किस तरह दिलजोई कर रहा है, हमें किस तरह समझा रहा है, हमें किस तरह बता रहा है एक सच्चे मुसलमान को किस तरह होना चाहिए, किस तरह रहना चाहिए। डर के नहीं रहना चाहिए बल्कि निडर रहना चाहिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल असर, इन्नल इंसान लफी खुसर, इल्ला लज़ीन आमनू व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र। Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ajil farajahum।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحليم الكريم غافر الذنب وقابل التوب وهو الغفور الرحيم سبحان من سبقت رحمته غضبه وبسط اليدين بالرحمة سبحان من لم يكلم نفسا إلا دون وسعها وعفى عن السيئات ولم يجاز بها سبحان من لا يزداد ولا ينقص العباد إلا كرما وجودا وعلى كثرة الذنوب إلا عفوا وصفا نشهد أن لا إله إلا هو لطيف العباد بجوده والعباد والمذنبين بحلمه ونشهد أن محمدا نبيه وحبيبه سيد المرسلين وشفيع المذنبين باعثه رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله الدائين إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة قادة الأمم وأولياء ومعادن الرحمة أوصيكم عباد الله بالتوبة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما بندگان خدا ارشاد ہو رہا ہے پھر ایک مرتبہ ملاحظہ فرمائیں ارشاد ہو رہا ہے معذوروں کو نہیں ان کے سوا گھر میں بیٹھنے والے اور خدا کی راہ میں جہاد کرنے اپنے مال سے اور جان سے ہرگز برابر نہیں ہو سکتے جو گھر میں بیٹھا ہے وہ اور جو اللہ کی راہ میں اپنی جان مال سے جہاد کے لیے آیا ہے وہ برابر نہیں ہو سکتے یہ فرق قرآن مجید نے واضح کر دیا ہے آپ اس بات کو سمجھ لیجئے میں لکھنؤ والوں کو سلام کرتا ہوں ان کے جوش اور جذبے کو سلام کرتا ہوں کہ اپنے قائد کی اقتدا میں انہوں نے ایک بہت بڑا جلسہ منعقد کیا بے شک ہونا بھی چاہیے تھا لیکن کچھ لوگ گھروں سے نہیں نکلے تو جو نہیں نکلے اور جو نکلے وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے اور کچھ لوگ تو ایسے گھروں میں جا کے بیٹھ گئے معلوم ہوتا ہے سونپی ہوئی میتیں ہیں جو گھروں سے نکل ہی نہیں رہی ہیں سونپی میت کو سمجھتے ہیں آپ نہ بیچارہ دفن نہیں ہو پاتا نہ زندوں میں اس کا شمار ہوتا ہے ایسے ڈر کے خاموش گھروں میں بیٹھ گئے میں آپ کی خدمت میں سید مقاومت اسوہ جہاد و شہادت شجاع و دور اندیش قائد عالم باعمل مرد صالح سید حسن نصر اللہ کی جان گداز اور افتخار آفری شہادت پر تعزیت پیش کرتا ہوں اور حضرت بقیۃ اللہ کی خدمت میں جو ہمارے زمانے کے امام ہیں ان کی خدمت میں اور جملہ مراجع اکرام کی خدمت میں ملت تشیع ملت اسلامیہ ملت لبنان مظلومین لبنان اور مظلومین فلسطین کی خدمت میں سید شہید کی تعزیت پیش کرتا ہوں کیوں اس لیے تعزیت پیش کرتا ہوں کہ وہ ایک مجاہد تھے وہ ایک ستون تھے اتنا مضبوط پلر تھا وہ انسانیت کا کہ پہاڑ کو توڑنے کے لیے جو بم استعمال کیے جائیں وہ اس پہ برسائے گئے کتنا بڑا تھا وہ کتنا عظیم تھا وہ کہ جو پہاڑوں کو توڑنے کے لیے بم استعمال ہوں وہ اس کو استعمال کیے گئے یہ کیا ہے یہ وہی تو ہے ایک بات کہنا چاہتا ہوں نشر کریں سب اس کو لوگ طرح طرح کی باتیں ہمارے مسلمان بھائی بھی کہ وہ فلسطینیوں کو انہوں نے آگے لگا دیا ہے اور غزہ کے لیے ان کو کر دیا ہے اور یہ کر دیا ہے وہ کر دیا ہے یعنی کہتے تھے شک کرتے تھے ان کی اس مدد پر وفاداری پر لیکن سید مظلوم نے اپنی شہادت سے یہ ثابت کر دیا کہ وہ سچے حامی تھے فلسطین اور غزہ
32 बरस कामयाब क़यादत की। 32 बरस तक ऐसे सफाक दुश्मन से बच के रहना अल्लाह की मदद के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता। और जब अल्लाह ने चाहा कि मैं अपने पास इस अपने मर्द मुजाहिद को अपने करीब बुला लूं, देखिए हमारे मासूम 14 हैं, 11 मासूम शहीद होकर दुनिया से गए हैं, मैं खत्मी मर्तबत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 12वें इमाम ज़ुहूर फरमाएंगे, हुकूमत कायम करेंगे, अदल व इंसाफ से दुनिया को भर देंगे, लेकिन बाद में उन्हें भी शहादत नसीब होगी। तो हमारे वो अलिया खुदा जो अल्लाह के वली हैं वो सब शहादत से हमकनार होंगे और अल्लाह हमें भी दर्जा शहादत पर फायज करे, इसलिए कि बड़ा सवाब है शहादत का अपने अपने एतबार से। लिहाजा 32 बरस उन्होंने कामयाब क़यादत की और उनसे अमेरिका और उसकी नाजायज औलाद किस कदर खौफ ज़दा थी उसका अंदाज़ा आपसे हो जाएगा, अंदाज़ा आपको हो जाएगा। मैं यहाँ पर ज़्यादा बोलना नहीं चाहता, इसलिए कि ज़्यादा बोलने से कोई फ़ायदा नहीं होता, लेकिन एक बात आपसे ज़रूर अर्ज करना चाहता हूँ। मैंने रात जलसे में भी एक जगह इस बात को कहा था कि हम सैयद नसरुल्लाह की शहादत पर अमेरिका और इसराइल को ज्यादा देर खुश नहीं होने देंगे, इसलिए कि हम ये अल्लाह की मदद और नुसरत की बिना और भरोसे पर ये बात कह रहे हैं और अपने जमाने के इमाम को हाजिर और नाज़िर जान के ये बात कह रहे हैं। अभी 8 दिन में आपने देखा, खुदा मैं इस बात पर अपने रहबर इनकलाब आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अली खामनाई को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने मुसलमानों के जख्मी दिलों पर मरहम लगाया और जो लोग कह रहे थे कि उस पर कोई बम नहीं बरसा सकता, मिसाइल नहीं छोड़ सकता, मिसाइलों को हिट करके ये बता दिया कि हम वहाँ तक पहुँच भी सकते हैं और हमला भी कर सकते हैं। और ये भी बता देते हैं कि अगर ज़्यादा सर उभारोगे तो इंशाल्लाह फिर देखना कि हम सर कुचलना भी जानते हैं और कैसे कुचल दें। बंदगान खुदा, जब किसी दुश्मन की फतेहयाबी की खबर सुनो तो अपनी ताकत का फौरन जायजा लो, अपने बच्चों को पढ़ाओ, वाकी टाकी और पेजर्स में जो बम ब्लास्ट हुए हैं आप जानते ही हैं किसने वहां तकसीम किए थे, अपने बच्चों को आला तालीम दो। लखनऊ से हर साल 2 पायलट निकलने चाहिए, बड़े बड़े इंजीनियर निकलने चाहिए, डॉक्टर्स निकलने चाहिए, बगैर सूद और बगैर बेईमानी के तुजार निकलने चाहिए यहाँ से अच्छे अच्छे। अपनी ख्वातीन से कहिए कि अपने बच्चों की फीसें जमा करें, मेकअप और खाने पीने के काम में कटौती कर दें, खत्म कम कर दें, बाहर निकलना बंद कर दें और अपने बच्चों की तालीम पर लग जाएं, पढ़ाई पर लग जाएं और पैसे बचा बचा कर बच्चों की तालीम पर खर्च करें। मेकअप का सामान नहीं खरीदेंगे तो इसराइली की कमर टूटेगी, पिज्जा और बर्गर नहीं खाएंगे तो उन्हीं की कमर टूटेगी या उनके हिमायतियों की कमर टूटेगी, और अगर तालीम पर सर्व करेंगी तो तब भी उन्हीं की कमर टूटेगी और उन्हीं पर हमला होगा। लिहाजा मेरा पैगाम है, इसको आप पहुँचाइए और बच्चों को पढ़ाइए, स्कूल रोज भेजिए, उनकी निगरानी कीजिए, आला से आला तालीम का इंतज़ाम लखनऊ शहर में है, लिहाजा सबसे फ़ायदा उठाइए। पैसे की इंशाल्लाह आप अगर मेहनत करेंगे तो कोई कमी नहीं आएगी, बस आपको ज़रा सा अपना मूड बदलना है कि हमें अपने सारे मसारिफ जो हैं और सारी सोर्सेज जो हैं वो पढ़ाई के ऊपर लगा देनी है, तालीम के ऊपर लगा देनी। बंदगान खुदा, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, हमारे उलमा की हिफाजत फरमाए, हमारे कायदीन की हिमायत फरमाए, चाहे जहाँ भी हों सबकी हिफाजत फरमाए, इनकलाब इस्लामी की हिफाजत फरमाए, रहबर इनकलाब इस्लामी की हिफाजत फरमाए, मराज़े इकराम की हिफाजत फरमाए और हमारे हिंदुस्तान के कायद
सैयद कल्ब जवाद साहब कायद मिल्लत को भी अल्लाह इनकी भी हिफाजत फरमाए, इनका दिल बिल्कुल साफ है, ये कौम की खिदमत के लिए है। मैं आपको सच बताऊं, जुमे के खुतबे से कोई झूठ बोले तो उससे बड़ा झूठा कोई नहीं है। अफ्रीका से एक मेरा दोस्त मुझे फ़ोन किया करता, उसे थोड़ा कुछ थे शुभहात, लेकिन कल उसका फ़ोन आया और उसने दिल से दुआएं दी और कहा कि अब मैं समझ गया कि सैयद कल्ब जवाद खालिस दिल से पाक दिल से कौम का रहबर और कायद है, कौम की खिदमत कर रहा। मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है लाख लाख, इसे कई साल से भी नहीं समझा सकता था। इस कयादत ने जो दो तीन चार आठ दिन में उन्होंने पेश किया यहाँ के ऊपर, इससे उसका दिल भी मान गया और समझ गया कि हाँ ये अगर हैं कोई हिंदुस्तान में है कायद तो वो इमाम जमा सैयद कल्ब जवाद साहब। लिहाजा आप इनके हाथों को मजबूत किए, अल्लाह इनके हाथों को मजबूत करे और इनके दुश्मनों को नेस्तो नाबूद करे। इनके लिए दुआ है तो दुश्मनों के लिए बद्दुआ भी ज़रूर होनी चाहिए। और मैंने कहा ही कि इनके दुश्मन कोई दम नहीं है, फिर से सुन लीजिए जुमला, सौंपी हुई मैयतों की तरह हैं, फिर से सुन लीजिए। लिहाजा अल्लाह हम सबको खुश रखे, हमारे दुश्मनों की खुशी छीन ले उनसे। अल्लाह हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमाए, हम सबको उनके आवान अनसार में शुमार फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाहा वमलाइकतहु युसल्लूना अलन्नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه واله اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى إمام المسلمين وقائد الغر المهجلين أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب صلوات الله عليه واله وعلى سيدة نساء العالمين وبدت خاتم النبيين سيدنا فاطمة بنت رسول الله صلوات الله عليها وعلى الحسن المصطفى اللهم صل على محمد والحسين الشهيد بكربلاء وعلي ابن الحسين ومحمد ابن علي وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى ومحمد ابن علي وعلي ابن محمد والحسن ابن علي عليهم الصلاة والسلام اللهم صل على مولانا صاحب الزمان اللهم صل على محمد وآل محمد ما يا ثار بده وتغيان هذه من ابنيه الشرك والنفاق خاصه فروع البغي والشقاق صلوات الله والسلام عليه بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون।